तो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो फाइनली गाइज हम आ गए थे हमारे दोस्त के खेत पे, और इधर आने के बाद हमको जो तो मेसी एक्समैन का जो चैनल है उसका वीडियो बनाने का था। तो वही उधर आ गए थे सारा सामान लेके, और अभी वीडियो बना चुके हैं अभी। तो देखिए, और खंभा है ना, खंभा आपको दिख रहा है ना खेत में, उस खंभे पे हमने 2 VIP और सिर्फ आपको शायद पता ही चल गया होगा कि हम क्या सोचने वाले थे और किस तरह से हम वीडियो बनाने वाले थे। तो वही फाइनली हमने बना लिया है। और गाइज उसका वीडियो तो बन के तैयार हो चुका है, और मैं चाहता था चलो लॉगिंग भी स्टार्ट कर देते हैं अभी। तो अभी जाने का हमको इलेक्ट्रिक की शॉप पे, और इलेक्ट्रिक की शॉप पे जाने के बाद इसको ओपन करने का है और उधर बैठने का है। अभी मेरा दोस्त भी ब्लॉगिंग बना रहा है। देखिए, हमने इस वीडियो में 2 फ़ोन यूज़ किए थे वीडियो शूटिंग करने के लिए। और देखिए गाइज, हमने बढ़िया तरीके से श्रीफल को चिथड़ा बना दिया था। तो चलिए मिलते हैं इलेक्ट्रिक की शॉप पे। अभी तो दोस्त के खेत पे है और 3 बज चुके हैं। जो लेट हो गया ना तो पापा बहुत खिजाएंगे, इसलिए चलते इलेक्ट्रिक की शॉप पे, ज़्यादा देर नहीं करते इधर। हाली हम लोग गाइस आ गए इलेक्ट्रिक की शॉप पे, और अभी एक बत्ती आई है जो पूरी की पूरी बंद है। अभी देखिए, ये बत्ती पूरी बंद है, और ये भी स्टार्ट भी नहीं रही हो रही है। देखिए ये गाइस, बत्ती स्टार्ट नहीं हो रही है, इसलिए पहले इसका ऑपरेशन सीओ स्टार्ट करना पड़ेगा, और इस बत्ती को चालू करेंगे। आज हम जो भी खामी है वो पूरी करेंगे, और दोनों लाइट आज हम चला के रहेंगे। तो हमारा काम ही इलेक्ट्रिशियन का है। तो इसको पहले रिपेयर करेंगे पूरा, और डट्टा वट्टा जो भी डालना पड़ा वो सब कुछ डालेंगे। लेकिन इस बत्ती को हम स्टार्ट करने वाले हैं आज, आज नहीं तो कल, बाकी स्टार्ट तो करेंगे। अभी ओपन कर लेते हैं इसको, सारा पेयर पार्ट बाहर निकाल कर न्यू पेयर पार्ट डालेंगे। तो पहले डालते हैं इसमें। तो देखिएगा, मैंने कुछ इस वाला पार्ट है वो निकाल दिया है, इधर रख दिया है साइड में। और अभी निकाले के बैटरी को, इस सब को तो निकाल दिया है, अब इसको निकालेंगे पहले। तो देखिएगा, हमने इसका जो पेयर पार्ट था वो बाहर निकाल लिया है, और देखेंगे अब क्या किस तरह से प्रॉब्लम आई उसमें। तो हम सब कुछ नया डालने वाले हैं, सब कुछ एक से एक वेराइटी हम डालने वाले हैं नया। देखिए, ये सब कुछ अलग डाल दिया है हमने, निकाल लिया है। ये भी सब कुछ ऑटो जेड वस्तु हमने बाहर निकाल कर रख दिया है। अब करने वाला है सब कुछ साफ, और नया डालने वाला है, एकदम नया। इसलिए डालते हैं इसमें पहले। गाइस, अभी हम डाल रहे हैं पानी हमारे खेत में, जो पानी खेत में पा रहे हैं अभी। और मैं आज जल्दी हमारी इलेक्ट्रिक की शॉप पे से आ गया था, और ताकि मेरे को बुखार था थोड़ा सा, इसलिए मैं जल्दी अपनी इलेक्ट्रिक शॉप को बंद कर आ गया था। और अभी मैं डाल रहा हूँ पानी, खेत को पानी पा रहा हूँ बढ़िया तरीके से, देखिए। और गाइस, अभी डर वर कुछ नहीं, क्योंकि पानी जो नहीं खेत में पाया ना, तो आपको पता है जो मोला थे वो बढ़िया तरीके से सूख जाएंगी, और हमारा हाथ कुछ भी नहीं लगेगा। इसलिए हम खेत में अभी धोरिये में खड़े हैं। देखिए, बढ़िया तरीके से पानी पा रहे हैं अभी। तो चलिए, कल सुबह मिलते हैं नए वीडियो में। जय हिंद।